स्वागतम, मनोज तिवारी स्वागतम, संतोष गंगवार स्वागतम, मनोज तिवारी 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 स्वागतम, भारत माता की। और आप लोग तो बोलते हैं समझा, जय श्री राम, जय श्री राम। बड़ी किस्मत से आने के मौका मिलना और आप लोग के बीच में कई प्रार्थना लेके आए हैं। हमने के लोकप्रिय उम्मीदवार हमनी के विधानसभा के नाम कमर हाथी के हमारे भाई राजू बनर्जी के जोरदार तरीका से मनोजवा कोयला की टिकट बढ़ा दिया गया। ये बारिश आ गई, स्वागत में आवता। हम लोग के गांव में कहते हैं कि अगर बारिश हो गई तो समझ लो मामला शुभ है। अभी अपना सभाई के प्रणाम करछी, नमस्कार करछी। हम तो बांग्ला जानी राजू बनर्जी हमारे भाई, और क्योंकि बारिश होके लागल हम नहीं चाहा कि आप लोग की तबीयत खराब हो, लेकिन याद रखिएगा कहता हूँ हमारा बिहार के लाला गाना है, उसके साथ साथ पश्चिम बंगाल की बेटियों का भी ख्याल करना है। अरे जिया हो बिहार, जिया 2000 साल, अरे जिया हो पश्चिम बंगाल के बाबा, 10,000 साल, अरे जिया 2000 साल। अरे बारिश में अल्लाह के मान के नीचे बढ़ाया। कमर के फूल कमर हट्टी में अब खिलावा रे भैया। अरे नरेंद्र मोदी के बस अपना सोनार बंगला बनावा ये भैया। अरे मिलजुल के अत्याचारी शासन के हटावा ये भैया। अरे टोला बाजन के जल्दी यही से भगावा ये भैया। पचमढ़ी वाले से यही से भगावा ये भैया। राजू बनर्जी को जिता के मांगना ये बार बीजेपी सरकार, ये बार झंडा होके कोनो दल के बटन दबाई है, सिर्फ कमल के। राजू भाई ये बारिश नहीं है, ये आशीर्वाद अच्छे और ये आशीर्वाद हमने अपनी अनेक दारू नोट करे जितवे। बढ़ा देना थोड़ा सा माइकवा ठीक रहे, हमें अपना खातिर नहीं खींच रहा, लेकिन कमाल हो गया। इंद्र भगवान भी खुश है और शिव जी का प्रताप भी खुश है।
नरेंद्र मोदी के साथ ही मन जवान, कमर हस्ती परिवार भी खुश है। आप सब लोगों को अब इससे ज्यादा होगा, तबीयत खराब होगी। हम लोग बारिश को ध्यान में रखते हुए अपनी बारी के विराम देते